आज किस तरह का ज्ञापन दिया आपने? जी, जिस तरीके से आज हम लोगों ने जिलाधिकारी के चैम्बर में खुद जाकर के हम लोगों ने ज्ञापन दिया है, जिसमें हम लोगों ने ये मांग की है कि जंगल दफ्तर के माध्यम से एक साल में लगभग करोड़ों पेड़ लगाए जाते हैं, लेकिन आप मौके पे जाके देख लीजिए तो आपको हजार मुश्किल से अगर पेड़ मिल जाएंगे तो मिल जाएंगे, ना बिल्कुल नहीं। इसमें लाखों नहीं करोड़ों का भ्रष्टाचार है। आज हम लोगों ने डीएम से मांग की है कि तत्काल बुंदेलखंड और बांदा के डीएफओ को तत्काल बर्खास्त कर दिया जाए। दूसरी मांग हम लोग को ये की है कि जिस तरीके से खनिज विभाग के अधिकारियों द्वारा जो बांदा की केन नदी के सीनों को छलनी कर रहा है और अवैध खनन हो रहा है, इन तमाम मुद्दों को लेकर हम लोगों ने ज्ञापन दिया है ताकि खनिज अधिकारी के खिलाफ भी कार्रवाई हो। तो हम लोग का जो मेन इशू था वो खनिज विभाग के अधिकारियों को बर्खास्त करना और खनिज जो अवैध खनन हो रहा है उस पर अंकुश लगाना, अवैध कटान पर अंकुश लगाना और पेड़ लगाने को लेकर के हम लोगों ने इन तमाम मुद्दों को लेकर आज हम लोगों ने ज्ञापन दिया है। बांदा में गर्मी के क्या हालात हैं? जिस तरीके से 47 के समथिंग है, जिसको लेकर आज हम लोग मजबूर होकर के अपने चेहरे पर मास्क लगा करके आज हम लोग यहाँ ज्ञापन देने के लिए आए ताकि सरकार को लोग, शासन के लोग और प्रशासन के लोग जाग सके। अगर ये लोग नहीं जागते हैं तो आने वाले दिनों में हम लोग बांदा की जनता के साथ उनका आशीर्वाद लेकर के, उनका समर्थन लेकर के जंगल दफ्तर के खिलाफ, जंगल विभाग के अधिकारियों के खिलाफ और खनिज विभाग के अधिकारियों के खिलाफ एक बड़ा जन आंदोलन छेड़ेंगे, जिसकी पूरी जिम्मेदारी शासन और प्रशासन की। अभी डीएम साहब से आपकी मुलाकात हुई है, क्या कहा उन्होंने? डीएम ने पूरे तौर पर आश्वासन दिया है कि हम लोग जो भी है वन विभाग के अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई करेंगे। कि आखिर ऐसा क्यों, जब करोड़ों पेड़ लगाए जाते हैं तो आखिर वो पेड़ कहाँ जाते हैं, आखिर वो क्यों मर जाते हैं? अगर करोड़ों का बजट आता है वो बजट कहाँ जाता है? क्या कागजी तौर पे, पूरे तौर पे पैसे खा लिए जाते हैं? इन तमाम मुद्दों को लेकर के अभी हम लोग की बहस उनसे काफ़ी नोकझोंक भी हुई है, पैसे भी हुई है और मुझे पूरी उम्मीद है कि आने वाले दिनों में इस पर अंकुश लगेगा। नहीं अंकुश लगेगा तो हम लोग एक बड़ा जन आंदोलन करने के लिए बाध्य होंगे, जिसकी पूरी जिम्मेदारी शासन और प्रशासन की होगी।